दोस्तों, बहुत से लोग सुबह उठने के लिए अलार्म क्लॉक का इस्तेमाल करते हैं, पर कई लोग इतने ढीठ होते हैं कि उनके लिए अलार्म लगाना या ना लगाना बराबर होता है। और इन्हीं हरकतों को देखते हुए MIT से पास स्टूडेंट जिनका नाम गौरी नंदा है, इन्होंने एक ऐसी अलार्म क्लॉक बनाई है जो आपको उठाकर ही दम लेगी और जो कि अपने क्लॉकी नाम से बहुत फेमस है। और इसकी खासियत यह है कि इसमें 2 पहिए लगे हुए हैं और जब आप इसमें अलार्म सेट करते हैं तो इसे कुछ इस तरह से प्रोग्राम किया गया है कि जब इसमें अलार्म बजता है तो यह अपने आप भागने लगता है और घर के किसी कोने में छिप जाता है और यह तब तक बजता रहेगा जब तक आप इसे खुद उठकर बंद नहीं कर देते। तो गाइज, ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करें।